بسم الله الرحمن الرحيم لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سب تو پہلے میں جناب شاہ صاحب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور ان کے رفقاء کو اور پورے پنڈ نو جنہ نے اس مسجد دی تعمیر دے اندر حصہ لیا اللہ رب العزت انہ دا مال انہ دی محنت نو قبول فرمائے تو شاہ صاحب بڑی پیاری نعت پڑھ رہے سن اللہ تعالیٰ انہ دی زندگی دے اندر انہ دی عمر دے اندر علم دے اندر برکت عطا فرمائے اللہ رب العزت نے قرآن مجید فرقان حمید ایسی مقدس کتاب ہے کہ جس کتاب دا پڑھنا سننا عمل کرنا اگے تبلیغ کرنا ساڑے واسطے بہت بڑی سعادت ہے تو اللہ رب العزت نے سب تو پہلے اپنی ذات اپنی صفات دا تذکرہ کیتا ہے اور اس تو بعد پھر اللہ رب العزت نے پیارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات آپ دی صفات دا تذکرہ کیتا تیسرے نمبر تے اللہ رب العزت نے اپنی مقدس کتاب دی اندر صحابہ کرام اہلِ بیت رضوان اللہ علیہ مجمعین دا ذات انہ دی صفات دا تذکرہ کیتا اسی اس وقت کسے بھی موضوع نو مکمل نہیں سمجھ دے جب تک کہ اللہ رب العزت دی توحید نبی رحمت دی رسالت دا تذکرہ نہ کر لیے تو اللہ رب العزت نے سب تو پہلے تے اپنی ذات دا تعارف کروایا کہ میں کون ہاں رب دا قرآن ہے اور اللہ رب العزت خود فرما رہے نے قل اے میرے پیارے نبی کہہ دے یعنی ذرا میرا تعارف کروا کہ میں کون آزاد دے لحاظ نڑ آواز آن دیئے قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد سبحان اللہ کہن دا رواج نہیں میرا خیال ہے کی خیال ہے ایک دفعہ سبحان اللہ کہہ دیو نا تو جنت دے اندر ایک درخت لگ جاندہ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت ایک چٹیل میدان سمجھو اگر چاندے ہو کہ تیانو تھے باغات مل جان تے پھر سبحان اللہ کہہ دیا کرو ایک دفعہ سبحان اللہ کہہ دیئے تھے ایک بوٹا لگ جاندہ ہے ایک درخت لگ جاندہ ہے نبی پاک نے فرمایا کہ او دا سایہ جڑا ہے کوڑا دوڑا دیئے تے شام تک دوڑتا روے پھر ایک درخت دا انہا سایہ ہے لگوانا چاندے ہو ہاتھ کھڑا کر کے کہو سبحان اللہ ماشاءاللہ
नाले जबान अल्लाह दे जिक्र नाल तर रहेगी, यानी कोई होर सोच नहीं आएगी। रब दा कुरान सुनोगे ते अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमांदे ने जेड़ा मेरा कुरान सुनदे ने तवज्जो दे नाल, और फिर मेरिया उन्हां ते रहमतां नाज़िल हुंदियां ने। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमांदे ने वाइज़ा कुरिया अल कुरान फस्तमिउ लहु वअनसितु लअल्लकुम तुरहमून। मेरा कुरान जेड़ा सुन दे, एक है पढ़ना एक है सुनना। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमांदे ने जब कुरान पढ़िया जाए तो उन्हें तवज्जो नाल सुनिया करो, कान ला के सुनिया करो। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमांदे ने तुसी कान ला के सुनोगे, तवज्जो नाल सुनोगे तो मैं अपनियां रहमतां तुहाडे ते बरसा देंगा। कुरान सुनना या कुरान पढ़ना अल्लाह की रहमत नाज़िल हुंदी है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सब तो पहले अपने प्यारे हबीब कोलों अपनी जात या अपनी सिफात का तस्करा करवाया, फरमाया कुल हो अल्लाह अहद। सोनिया कह दे अल्लाह एक के, अल्लाह अहद, अल्लाह अहद। अरबी जबान के अंदर एक नू वाहिद कहिंदे ने और फिर उन्हू अहद भी कहिंदे ने। अल्लाह ने वाहिद नहीं आखिया इस वास्ते कि वाहिद दा सानी है, अहद आखिया इस वास्ते कि अहद दा सानी कोई नहीं, अहद दा सानी कोई नहीं। फरमाया मैं कल्ला ही हाँ, मैं बेनियाज हाँ, मैं किसी दा बाप नहीं, किसी दा बेटा नहीं, मेरे बराबर कोई नहीं। ये अल्लाह दी जात है। अब अल्लाह दी सिफात दी तरफ आइए, क्योंकि जिस बंदे दे अंदर कोई अच्छी सिफत होवे ना उहदे नाल प्यार करदे ने लोग, मुहब्बत करदे ने। कैद आजम नाल प्यार क्यों करदे, इस वास्ते पाकिस्तान बनाया। और इसे तरह इमरान खान दे नाल पहले प्यार करदे सो इस वास्ते कि बहुत बड़ा खिलाड़ी है। और हर बंदे दे अंदर कोई ना कोई सिफत होंदी है, कोई शायर हुंदा है बड़ी अच्छा अच्छे शेर पढ़ता है, कोई नात खां हुंदा उहदे नाल मुहब्बत हो जाती है, कोई अच्छा खतीब हुंदा अच्छी तकरीर करता उहदे नाल प्यार उहदी सिफात दी वजह नाल हुंदा। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमांदे ने सोहणिया मेरी सिफात भी बयान कर दे। अल्लाहुल्लज़ी خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون। चार सिफतां दा तज़किरा कीता और फिर अल्लाह ने फरमाया कि चार सिफतां मेरे तो सिवा किसी होर दे अंदर नहीं पाया जाने। पहली सिफत क्या है कि पैदा करने वाला मैं, हर इंसान नू पैदा करने वाला कौन है, सिर्फ अल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाने ने पैदा करन तो बाद फिर रिजक देन वाला कौन है, अल्लाह रिजक देन वाला कौन है। बच्ची बच्चा मां दे पेट दे अंदर है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उन्हें उत्थे भी रिजक दे रहा है। ते जिदों पैदा हो गया फिर उहदा इंतजाम पहलों कर दिता, फरमाया के वो कुछ भी खाण जोगा नहीं सी, जड़ी दुनिया ते खुराक खाधी जाती है, फिर उहदे वास्ते रिजक पैदा किया, दुध पैदा किया। दुध के बारे च देखो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते ने कि मझ गां दा जिहड़ा दुध है ना जनाब, वह किस तरह सफेद है ते किस तरह मिठा है ते किस तरह आसानी नाल पीता जाता है, ते तैयार कित्थे हो रहा है, एक पासे खून है एक पासे गोबर है। ना गोबर दुध विच रलदा ना खून रलदा, ये गोबर भी गंदगी है। ते दूसरे पासे की है, दूसरे पासे ना गोबर रलदा। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमांदे ने मैं वो दुध तुहाडे वास्ते तैयार कीता ते पीण वास्ते आसानी नाली
आसानी नाली पेट च चला जाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं बच्चा बच्ची मां दे पेट दे अंदर है, मैं उदे वास्ते रोजी दा इंतजाम कर रहा हूं। अलम नजअल लहु ऐनैन वलिसानौ वशफतैन वहदैनाहु नजदैन। अल्लाह कहिंदा है मैं जेड़ा बच्ची बच्चा पैदा हो रहा है उन्हों दो अखां दित्तियां ने। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे ने उन्हों एक जबान दी है, दो होंठ दिते ने, ते दो दुध दियां नहरां पहले ही इंतजाम कर दिता है। अजे मां दे पेट के अंदर अल्लाह फरमांदा है अलम नजअल लहु ऐनैन वलिसानौ वशफतैन वहदैनाहु नजदैन। मां की शादी ते दो दुध दियां नहरां, इसे वास्ते अल्लाह फरमांदा है सोनिया मेरा तारफ करवा दे मैं कौन आ। अल्लाहुल्लज़ी खलक़कुम सुम्मा रज़क़कुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम। पैदा करने वाला कौन है अल्लाह, रिजक देने वाला कौन है अल्लाह, कोई है नाल शामिल, मारने वाला कौन है, जिंदा करने वाला कौन है। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत दा मुख्तसर तारफ है। वैसे सारा कुरान भरिया होया है। आओ जरा नबी पाक की तरफ आइए। अल्लाह कहिंदा सोनिया तू मेरा तारफ करवाया है, मैं तेरा तारफ करवा है। नबी पाक ने अल्लाह का तारफ सानू किन्ने दसिया अल्लाह के मुतलक, नबी पाक ने दसिया है सानू किन्ने दसिया नबी पाक दे मुतलक, अल्लाह ने दसिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमांदे ने या अय्युहन नबीयो इन्ना अरसलनाका शाहिदं व मुबशिरं व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाह बिइज़्निही व सिराजं मुनीरा। दो ऐसा ने ऐता ने ते नबी पाक दियां सात सिफतां दा जिक्र कीता। सोनिया तू शाहिद है, मुबशर है, तू नज़ीर है, तू दाई अल्लाह है, और मुकदी मका दिती तू आफताब तू सूरज है। सूरज भी कल्ला ही है ना, फरमाया सोनिया तू नबी कल्ला ही है, मैं अल्लाह कल्ला वा तू नबी कल्ला है। जिथों जिथों तक मेरी खुदाई है उथों उथों तक तेरी मुस्तफाई है। तो नबी पाक दा तारफ कौन करवा रहा है, मेरा रब करवा रहा है। ये सिफतां दा तज़करा अगर लंबा किया जाए तो सारी रात खत्म हो सकती है, लेकिन मैं अपने मौजू की तरफ आना है, सहाबा अहले बैत की तरफ आना है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमांदे ने लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनतुन लिमन काना यरजुल्लाह वल यौमल आखर व ज़करल्लाह कसीरा। सोनिया तेनू मैं एक नमूना बाकी लोगों वास्ते नमूना बना के भेजा है, तेरी सीरत तेरी उम्मत वास्ते एक नमूना बना के भेजा है। सोनिया जो काम तू कीता तेरा उम्मती ओहो ही करेगा, ते मैं उदे ते राजी हो के उन्हों जन्नत दे दियांगा, ना वादा करेगा ना घाटा करेगा। आ दुनिया ते देखने आ प्लाट लैके ठेकेदार नूं देने आ ते उन्हों एक नक्शा फड़ाने आ, उन्हों ये गल कहने इस नक्शे के मुताबिक मैनू कोठी तैयार कर दे मकान तैयार कर दे। आप वो काम ते चला गया, लेकिन ठेकेदार ने की कीता है, नक्शे दे अंदर एक दरवाजा सी एक गेट सी उन्हें दो रख दिते, वादे कीते उन्हें जनाब जड़ी एक बैठक बनानी सी दो बना दित्तियां। जनाब जिथे वो कह के गया सी कि इत्थे बाथ बनाना है, एक दी जगह ते दो बना दी, एक ही कीता वादा कीता। ते मालिक जिस वक्त आन के देखेगा वो कहेगा जी हजरत देखो दो गेट ला दिते हैं, एक आन वास्ते एक जान वास्ते दो बैठक बना दितियां हैं, चार बेडरूम बना दिते, तुसी दो क्या सी। ते मालिक राजी होएगा,
मालिक कहेगा तेरा बेड़ा गर्क हो जाए तू तो मेरा मटीरियल सारा जाया कर दे। वह कहता जी ज्यादा बनाया। कुछ लोग ये भी समझते ने कि नबी पाक ने काम नहीं किया असी करना। तुसी ये दसो अल्लाह कह रहा है कि मेरा नबी तुहाडे वास्ते एक नमूना है। जो काम मेरे नबी ने किया ना वध करना ना घट। अच्छा ये दसो नमाज एक बड़ा जो सवाब मिलता ना तिरकू के अंदर जो नबी ने पढ़िया वो ही पढ़ांगे ना सुभान रब्बी अल अजीम पढ़ लो जरा सारे ये ही पढ़ांगे ना। लेकिन मैं आइया तुसी अपनी मर्जी नाल कही है मुद्दतां हो गई ये लफज पढ़ दिया अल्लाह के कुरान दे विच नहीं आया। लेकिन नबी पाक ने फरमाया है वह कहिंदे ने कुल हो अल्लाह एक दफा पढ़िए दस पारियां दा सवाब मिल जाता है। रुकू जाके की पढ़ता है कुल हो अल्लाह आहद अल्लाह समद लम यलिद वलम योलद वलम यकुल लहू कुफुवन आहद। अपने ईमान नाल दसो कि नमाज हो जाएगी क्यों? कुरान पढ़िया ना। कई भाई कहते हैं ना जी कुरान पढ़िया हरज की। भाई जो मेरे मुस्तफा ने जिथे पढ़िया कुरान पढ़ जिथे तस्बीहात पढ़िया ने उथे ओ पढ़। मेरे नबी ने सजदा है दो कीते ने दो कारे कहते नहीं मैं तीन करने ने मैं रुकू दो करने ने की फर्क पैंदा जी? ना ना अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते ने मेरे नबी दे पिछे पिछे चलना है। जिथे मेरा नबी रुक जाए उथे रुक जाना है जिथे बैठे बैठ जाना है। सहाबा इकराम ओ नबी दे उम्मती सन के ओ नबी दी चाल जिहड़ी है कदम जिहड़े ने पैमाना लैके ते उहदा फासला नापदे सी ते अपने पैरां नूं उथे उथे रखदे सी। जिस तरह नबी चलते ने उस तरह चलते सन। क्यों इन्नी शान मिली है क्यों इन्नी अजमत मिली है? अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमांदे ने मेरे नबी दे खिलाफ कोई काम कीता वमैं युशाकिक रसूल मिन बाद मा तबयना लहु अल-हुदा वयत्तबी गैर सबीलिल मुमिनीन वल्लीही मा तवल्ला वनुस्लीही जहन्नम वसाअत मसीर। अल्लाह मेरी तौबा। अल्लाह कह रहे हैं मेरे नबी दे खिलाफ अगर चले ना मेरे नबी दे तरीके दे खिलाफ चले ते मैं तिहाड़ी डोर ढिली कर देंगा और वह तुहानू कित्थे लै जाएगी जहन्नम च। अपनी मर्जी नहीं चलती दीन दे अंदर। दीन दे अंदर मर्जी चलती है तो अल्लाह दी चलती है अल्लाह दे हबीब दी चलती है। फरमाया सोनिया तेनू मैं नमूना बना के भेजिया जेड़ा तेरे तेरे तरीके ते चलेगा उहदे वास्ते जन्नत है जेड़ा अपनी मर्जी करेगा जन्नत च नहीं जा सकता। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते ने लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना तुल्लिमन कान यरजुल्लाह वल यौमल आखर वज़ाकरल्लाह कसीरा। ये है नबी पाक दी शान ते अजमत। आओ जरा सहाबा ते अहले बैत दी तरफ आ कि उन्हां दी अजमत उन्हां दी शान दा तज़किरा अल्लाह ने कुरान च कीता है और हदीस च भी कीता है। कुरान और हदीस च तज़किरा आया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमांदे ने लकद रज़ी अल्लाह अनिल मुमिनीन अल्लाह मोमना ते राजी हो गया है। अल्लाह मोमना ते मोमन कौन ने? सुन लो कि किनू अल्लाह ने सर्टिफिकेट दिता है मोमन होना। وَالَّذِينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالَّذِينَ آوَوْا وَنَصَرُوا أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا। अल्लाह ने सहाबा का जिक्र करके सहाबा की अजमत उन्हां दी सिफात का तज़किरा करके फरमाया कि पक्के मोमन देना वास्ते रिस्क पकीदा रिजक है। लहुम रिजक लहुम रिजकुन लहुम रिजकुन मग़फ़िरा व अजरुन अज़ीम। इन्हां वास्ते पकीदा रिजक है और इन्हां वास्ते अजरे अजीम है थुमरात जन्नत। तो फरमाया पहली खूबी की इन्हां दी कि ईमान लियांदा। ईमान किनू कहा जाता है भाई? ईमान है तस्दीक बिल कलब।
इकरार बिल लिसान अमल बिल अरकान, दिल दे नाल तस्दीक करे अल्लाह है, जबान नाल इकरार करे कलमा बढ़े, और फिर जबान नाल इकरार करे ते अमल बिल अरकान जेडे इस्लाम दे रुकन ने उन्हें अमल करे, ये है ईमान। सहाबा ने पहले ईमान लिया, दिल के अंदर तस्दीक है, जबान नाल इकरार किया। अगर जबान नाल इकरार कर लिया दिल नहीं मनिया, दिल के अंदर तस्दीक नहीं, तो मुनाफक है। और तुहानू पता है कि मदीने के अंदर बड़े मुनाफक पैदा होए, जिहड़े दिलों नहीं सी मनते ते जबान नाल इकरार करते, कलमा पढ़ते, पहली सफ ते खड़े होंदे, लेकिन दिल के अंदर तस्दीक नहीं सी। अल्लाह ने उन्हें मुनाफक आखिया। दिल के अंदर पहले तस्दीक हो कि अल्लाह एक, उदा कोई शरीक नहीं, जात के अंदर, उदी सिफात के अंदर, और फिर जबान नाल इकरार करे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वा अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूल। कुछ लोगों के अंदर इस्लाम दियां सिफतां पाईयां जांदियां सारियां, गोरियां के अंदर, मैं आस्ट्रेलिया च गया तो उत्थे जनाब गोरे कहण लगे, देखो जी असी भी इस्लाम का मतालिया किया है, तो जिहड़ियां चीज़ां इस्लाम कहिंदा है असी उन्हां ते अमल किया, साड़ी तुसी सफाई देखो, साड़ी ईमानदारी देखो, साड़ा सुकून देखो, असी किन्ने खैर खां एक दूसरे दे, साड़ा अखलाक देखो, तो सानू जन्नत क्यों नहीं मिलनी। मैं क्या ये सारियां चीज़ां ठीक ने, लेकिन अगर कलमा पढ़ लो तो जन्नत मिल जाएगी। अल्लाह ने जन्नत वास्ते कलमा शर्त रखिया, जिन्हें कलमा पढ़ लिया है, बाकी चीज़ों के अंदर सुस्ती भी हो गई है तो अल्लाह माफ कर देगा, लेकिन जिन्हें कलमा नहीं ना पढ़िया वह जन्नत नहीं जा सकता। कोई काफर जन्नत नहीं जा सकता। अल्लाह ने तो मुनाफकों के मुतल्लिक किया है कि फिर दर के असफल मिन नार, मुनाफक जहन्नम के थले वाले गड़े चो है। क्यों? उन्हें कलमा पढ़िया, तस्दीक नहीं। तस्दीक भी शरत है और इकरार बिल लिसान भी शरत है। मौका मिलिया जिंदगी का, अमल बिल अरकान भी शरत है, फिर वह मुसलमान है। तो फरमाया सब तो पहले सहाबा ईमान लिया, और फिर इस ईमान की खातर हिजरत करनी पई। हिजरत किसनों कहते ने? इस ईमान महफूज करने वास्ते, और हिजरत करनी पैंदी है सिर्फ इस्लाम नू बुलंद कर, दीने इस्लाम दी तरक्की वास्ते, अपने ईमान दी हिफाजत वास्ते। अपना माल भी छड़िया, अपनी औलाद और अपनी जायदाद, अपनी जमीना, अपने बागात क्यों छड़े? इस वास्ते कि मेरा ईमान बच जाए, मेरा ईमान बच जाए, अपने ईमान दी खातर, तबलीग इस्लाम की तरक्की वास्ते। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पहली सिफत उन्हां दी ईमान लिया सब तो पहले, और फिर उन्होंने हिजरत करनी पई, तो हिजरत की थी। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते ने तीसरी खूबी की है, इत्थे फिर जिहाद करना पिया, तो उन्होंने जिहाद किया फी सबीलिल्लाह, अल्लाह वास्ते अपनी जान दे दीती। फरमाया कवल्लज़ीना आमनू वहाजरू वजाहदू फी सबीलिल्लाह वल्लज़ीना आवौ वनसरू उलाइका हुमुल मुमिनूना हक्का लहुम रिज़्कुन करीम लहुम मग़फिरतुन वरिज़्कुन करीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे ने कि ईमान लिया, और फिर हिजरत की थी, फिर जिहाद किया। ये तो मक्के वाले ने ते मदीने वाले ने इन्हां नाल की सलूक किया, उन्हां दी मदद की थी, उन्हां दी मदद का जिक्र है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते ने उन्होंने इन्हां दी मदद की थी। नबी पाक ने उन्होंने एक दूसरे का भाई बनाया कि तुसी आपस के अंदर भाई हो, उन्हें हक अदा कर दिता कि अपने भाई नूं नाल ले लिया, मुहाजर भाई नूं नाल लैके अपने बागात दिखा दिते, अपना मकान दिखा दिता, और क्या कि अद्धा तेरा अद्धा मेरा इस घर के अंदर दीवार कर लै, और बागात तकसीम कर,
हत्ता के अगर किसी की शादी नहीं, किसी दिया दो शादियां ने ना, तो उन्हें क्या मेरिया दो बीविया ने, मैं एक नू तलाक दे देना, तो वो शादी कर लो। ये उन्हां दी सिफात की वजह न अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इन्नी अजमत रखी है। फरमाया कि वस्साबिकूनल अव्वलूना वस्साबिकूनल अव्वलूना मिनल मुहाजिरीन वल अनसार। सबकत लै गए, सबकत लै गए ईमान दे अंदर, सबकत लै गए मुहाजरीन ते अंसार, हिजरत दे अंदर सबकत लै गए, जिहाद दे अंदर सबकत लै गए। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमांदे ने मदद करन दे अंदर सबकत लै गए। इस वास्ते असी इन्हां नूं सर्टिफिकेट देने आ, ये पक्के मोमन ने। लकद हाँ लकद मुमिनीन इज युबायिउना का तहत शजरा, इत्थे भी सहाबा दा जिक्र कीता है कि दरख्त दे थले बह के नबी पाक दे हाथ ते हाथ रख के बैत कीती है कि असी उस वक्त तक वापस नहीं जावांगे जब तक हजरे उस्मान दा बदला नहीं ले लेंदे। देखो एक इंसान नू तकलीफ सुनिए, हालांकि उन्होंने पहुंची नहीं, मक्के वालिया सिर्फ उन्होंने उत्थे बंद किया, किसी ने कह दिता कि हजरत उस्मान शहीद हो गए ने, नबी पाक ने फरमाया भाईओ मैं तो हूँ हजरत उस्मान का बदला लेके जाना है, तुसी इतफाक करते हो तो आओ मेरे हाथ से हाथ रखो कि बदला लैके जाना है। 1500 या 1400 सहाबी उन्होंने नबी पाक के हाथ के उत्ते हाथ रख के बैत की थी कि उस वक्त तक नहीं जावांगे जब तक हजरत उस्मान का बदला नहीं लै लेंगे। इत बैत कर ली और नबी पाक ने इतों तक फरमाया मेरे सहाबा मेरा उस्मान ये अंदर शरीक नहीं, शहीद हो चुका है, ऐ मेरा हाथ है, ऐ मेरे उस्मान दा हाथ है, उसकी तरफों मैं बैत कर। कोई है किसी की इन्नी अजमत ते शान। फरमाया जो बैत मुकम्मल हो गई तो अल्लाह की तरफों खुशखबरियां आ गई, लकद रज़ी अल्लाह अनिल मोमिनीन का तहत शजरा। असल्लाह ने उस दरख्त का भी जिक्र किया, तहत शजरा इस दरख्त के थले बैठ के जिन्हों ने मेरे मुस्तफा के हाथ के उत्ते हाथ रखे है, जो मेरे नबी ने हाथ के थले रख के उत्ते साहबा के हाथ रखे ने। अल्लाह फरमाते ने यदुल्लाही फौकाई दी एम, थले मेरे नबी का हाथ उत्ते साहबा के हाथ ने, उत्ते मेरा हाथ। ये शान है साहबा, ये अजमत है साहबा दी कि एक एक दे मुतलक भी इज्तिबाई भी शान और फिर इनफिरादी भी शान, और फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सर्टिफिकेट दिता मोमिन होने का, इस वास्ते कि उन्होंने अंदर होर केड़ियां खूबियां पाई जांदियां सन। अत्ताइबून अल आबिदून अल हामिदो नस्साइहून अल राकिऊन साजिदून अल आमिरून बिल मारूफ वन्नाहून अनिल मुनकर वल हाफिज़ून अल हुदूदिल्लाह वबशिरिल मोमिनीन। तौबा करने वाले, अपने गुनाहों की माफी मंगने वाले, हमदा करने वाले और नेकी दी अगे तबलीग करने वाले, बुराई तो रोकने वाले, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते ने इन्हां नूं खुशखबरी है मोमन ने और इन्हां वास्ते खुशखबरियां ने। इस सहाबा दे मुतल्लक उतरियां ने आता और बेशुमार अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन्हां दी शान, उन्हां दा मकाम। और फिर नबी पाक ने फरमाया, ये ते अल्लाह शान बयान कर रहा ना, नबी पाक ने फरमाया मेरे सहाबा अल्लाह अल्लाह फी असहाब, मेरे सहाबा नू कुछ नहीं कहना, बल्कि फरमाया जेड़ा मेरे सहाबा नू कुछ कवे गुस्ताखी करे उहदे ते अल्लाह दी लानत। ये नबी पाक ने फरमाया, इस वास्ते सहाबा सारे दे सारे जन्नती ने। कुछ ते ऐसे ने कि जिन्हां नू अल्लाह दे नबी ने दुनिया ते जन्नत दी बशारत दिती ना लैके, अशराए मुबशरा दस सहाबा वो ने जो अशराए, अशरा का माना दस, मुबशरा का माना जिन्होंने खुशखबरी दी। नबी पाक ने रब के सामने अर्ज की, अल्लाह मेरा दिल करता है मैं अपने साथियों नू नाम लै लै के खुशखबरी सुना, तो अल्लाह दसी जाता है, नबी अगे बयान करी जाता है।
सुनो जरा, आप फरमा देने अबू बकर फिल जन्ना, अबू बकर फिल जन्ना, उमर फिल जन्ना, उस्मान फिल जन्ना, अली फिल जन्ना, तलहा फिल जन्ना, जुबैर फिल जन्ना, रिजवानुल्लाही अलैहिम अजमाइन, ये सारे जन्नती ने। और एक रवायत चांदा है बदरी सारे जन्नती, बदरी सहाबी जिसने जिहाद किया है, ते अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया अब अपनी जिंदगी दे अंदर जिन्हियां मर्जी है ना को गलतियां हो जान मैं माफ पहले ही कर छड़ी। इस वास्ते एक सहाबी को गलती हुई, और रुका लैके एक औरत नू दे के मक्के भेज रहा सी कि तिहाड़े दे हमला होने वाला है, पकड़िया गया, हजरत उमर ने तलवार गड्ढी के बेईमान हो गया, इस्लाम तो फिर गया। नबी पाक ने फरमाया उमर इनू कुछ ना कहीं, अल्लाह ने इदियां गलतियां पहले ही माफ कर छड़ी। तो मेरा अकीदा है 1,44,000 सहाबा सारे जन्नती ने, और जिहड़ा सहाबा अहले बैत, अहले बैत का तज़किरा कुरान के अंदर आया, तो जिहड़ा सहाबा के मुतलक या अहले बैत के मुतलक कोई तोहीन करे वह इस्लाम तो खारिज है, वह दुनिया से भी रद्दिया गया, आखरत में भी उसके वास्ते कुछ नहीं। नबी पाक ने सहाबा का भी तज़किरा किया, सहाबियात का भी तज़किरा किया, उम्मुल मोमिनीन का भी तज़किरा आया, इस वास्ते जिन्हों का तज़किरा कुरान के अंदर आ गया, जिन्हों का तज़किरा नबी पाक ने किया, उन्होंने नाल मुहब्बत करिए तो साडा ईमान है, अगर उन्होंने दुश्मनी करिए तो साडा ईमान कोई। हजरत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दी शान, उन्हों का मुकाम कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उन्होंने मुतलक फरमावे वल्लज़ी जा बिसिद्क़ वसद्दक़ बिही उलाइका हुमुल मुत्तकून, एक सच लैके आया है, एक ने सच की तस्दीक की, सब तो पहले हजरत अबू बकर ने की थी। और इस वास्ते अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते ने मुहम्मद और रसूलुल्लाह वल्लज़ीन मअहु अशिद्दाउ अलल कुफारि रुहमाउ बैनहुम, मुहम्मद तो अल्लाह दे रसूल ने जिहड़े आप दे साथी ने उन्हां अंदर बड़ियां खूबियां पाई जांदियां, आपस दे अंदर बड़े नरम दिल ने ते काफरां वास्ते बड़े सख्त ने। ये सारी शान सहाबा अहले बैत दिए, अल्लाह को दुआ करो कि अल्लाह ताला अपने नाल, अपने हबीब नाल, सहाबा नाल, अहले बैत नाल अल्लाह सानू मुहब्बत करन दी तौफीक अता फरमाए। मुहब्बत हब दे विचों, हब किनू कहिंदे ने, गंदम दा दाना, जिमीदारा नू ज्यादा पता है कि जिमीदार नरम जमीन करके ते गंदम दा दाना उत्थे सुटिया, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया इहदा जिन्ना काम कर सकता सी कर गया, फरिश्ते तुसी जाओ उस दाने नू फड़ के उगण दे काबल कर दियो, कल्ला कल्ला दाना उस जगह ते उस तरह सैट करते ने फरिश्ते कि जे उहदे विच्चों एक अंगूरी निकलती है तो बड़ी नरम आ, बड़ी नरम है, एवें ही कटी जाती है या दबी जाती है, वो इस तरह मुहब्बत जिस तरह वो अंगूरी नरम है ना, इस तरह एक दूसरे के नाल जिहड़ी मुहब्बत करदे हो वह नरम है, किते ऐसा जुमला ना बोल दियो कि वह अंगूरी खत्म हो जाए, वो इस तरह ही होंदा है, भाई भाई तो जुदा क्यों होंदा, कुछ जबान चो ऐसी गल कर दिंदा कि वह मुहब्बत खत्म हो जाती है, दोस्त आपस के अंदर, माँ बेटी, बाप बेटा, कोई ऐसी गल कर देंगे ने कि वह जी हुब है ना, वह अंगूरी जी खत्म हो जाती। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसी मुहब्बत करन दी तौफीक अता फरमाए जिहड़ी अल्लाह नू पसंद है, अल्लाह दे रसूल नू, सहाबा नू, अहले बैत नू, अल्लाह रब्बुल इज्जत सहाबा किराम अहले बैत जन्नती ने, ते जिहड़ा इन्हां नाल प्यार करे वह भी जन्नती है, ते जिन्हें जन्नत लैनी है वह फिर सारे सहाबा सारे अहले बैत नाल प्यार करे, अल्लाह प्यार करन दी तौफीक अता फरमाए, जिन्ना प्यार करेगा उन्ना उहदे करीब होएगा, जिहड़ा अल्लाह नाल प्यार करेगा अल्लाह दा कुरब हासिल करना है ते अल्लाह दे जिक्र नाल हासिल हुंदा है, नबी दे नाल प्यार करना है, नबी दी सुन्नत ते अमल करेगा, सहाबा नाल प्यार है, सहाबा दी सुन्नत ते अमल करेगा,
अहले बैत नाल प्यार है तो उन्हां दे पिछे पिछे चलेगा। अल्लाह सानू दीने इस्लाम नूं आगे तबलीग करन दी खुद अमल करन दी अल्लाह तौफीक अता फरमाए। दोबारा फिर मैं शुक्रिया अदा करना शाह साहब और उन्होंने साथियों नूं और जेडे खतीब साहब ने मौलाना अलीफ रबानी साहब, अल्लाह रब्बुल इज्जत इन्हां नूं तौफीक दे कि ज़्यादा तो ज़्यादा कुरान और सुन्नत की अशात करन, ज़्यादा तो ज़्यादा प्रोग्राम रखन। और मैं तो ये भी कहांगा कि इशा की नमाज पढ़ के एक तर्जमा क्लास लाई जाए जिदे अंदर बड़े छोटे शामिल होन और कुरान का तर्जमा पढ़िया जाए। देखो तर्जमे का पता होएगा, सानू पता होएगा अगर असी कलमा पढ़ने आ, लेकिन कलमे दे माने का नहीं पता की है तर्जमा, ये नहीं अज तक असी तो मस्जिद च आने वाले हो नमाज उहदा तर्जमा ये जरूरी है, कुरान का तर्जमा ताकि इस्लाम की समझ लगे, दीने इस्लाम का पता होएगा तो अमल करेगा। वा आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।